न जाने कैसे तेरी माँ सोई होगी, एक बात तो तय है तुझे लगने से पहले गोली भी 100 बार रोई होगी। सुप्रभात, आज मैं तृप्ति मंडल आप सभी के समक्ष एक कविता लेकर प्रस्तुत हुई हूँ, जिसका शीर्षक है एक सैनिक का अंतिम पत्र, जो कुछ इस प्रकार से है। एक सैनिक अपनी माँ से कहते हैं, माँ माँ तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है, माँ माँ तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है, पर देख उसकी वीरता को शत्रु भी कायल हुआ है। रक्त की होली रचाकर मैं प्रलयकारी दिख रहा हूँ, मैं उसी शोणित से तुमको पत्र अंतिम लिख रहा हूँ। युद्ध भीषण था मगर ना इंच भी पीछे हटा हूँ, मैं तुम्हारी थी शपथ मैं आज इंचों में कटा हूँ। एक गोली वक्ष पर कुछ देर पहले ही लगी है, एक गोली वक्ष पर कुछ देर पहले ही लगी है, माँ कसम दी थी जो तुमने आज मैंने पूर्ण की है। छा रहा है सामने लो आंखों के आगे अंधेरा, पर उसी में दिख रहा है वह मुझे नूतन सवेरा। कह रहे हैं शत्रु भी मैं जिस तरह सौदा हुआ हूँ, लग रहा है सिंहनी के कोख से पैदा हुआ हूँ। यह न सोचो माँ कि मैं चीर नींद लेने जा रहा हूँ, मैं तुम्हारी कोख से फिर जन्म लेने आ रहा हूँ, वे अपने पिता से कहते हैं, मैं तुम्हें बचपन में पहले ही बहुत दुख दे चुका हूँ और कंधों पर खड़ा हो आसमान सर ले चुका हूँ। तू सदा कहते न थे कि ये ऋण तुझे भरना पड़ेगा, एक दिन कंधों पे अपने ले मुझे चलना पड़ेगा। पर पिता मैं भार अपना तनिक हल्का कर न पाया, ले ऋण तुम्हारा अपने कंधों में जीवन भर न पाया। हूँ बहुत मजबूर ये ऋण ले मुझे मरना पड़ेगा, और अंत में भी आपके कंधों मुझे चढ़ना पड़ेगा, वे अपने अनुज भाई से कहते हैं, सुन अनुज रणवीर गोली बाह में जब आसमाई ओह मेरी दाई भुजा, उस वक्त तेरी याद आई। मैं तुम्हें बाहों से आकाश दे सकता नहीं हूँ, लौट कर भी आऊंगा ये विश्वास दे सकता नहीं हूँ। पर अनुज तुम विश्वास रखना मैं नहीं थक कर पड़ूंगा, तुम भरोसा पूर्ण रखना, सांस अंतिम तक लड़ूंगा। और तुम्हें को सौंपता हूँ बस बहना का याद रखना, जब पड़े उसको जरूरत वक्त पर सम्मान करना। तुम उसे कहना कि रक्षा पर्व जब भी आएगा, भाई तुम्हारा अंबर में नजर आशीष देता आएगा। वे अपनी पत्नी से कहते हैं, अंत में भी तुमसे प्रिय मैं आज भी कुछ मांगता हूँ, है कठिन देना मगर निष्ठुर हृदय ही मांगता हूँ। तुम अमर सौभाग्य की बिंदिया सदा माथे को रचना हाथ में चूड़ी पहनकर पांव तक मेहंदी को रचना। तुम अकेली हो नहीं इस धैर्य को खोने न देना भर उठे दुख से हृदय पर आंखों को रोने न देना। सप्त पद की यात्रा से तुम मेरी अर्धांगिनी हो, सात जन्मों तक बदे जो तुम अमर वो रागनी हो। इसलिए अधिकार तुमसे दिन बताए ले रहा हूँ मांग का सिंदूर तेरा मातृभूमि को दे रहा हूँ। अंत में वो हम सबसे कहते हैं,
एक तिरंगा झंडा मेरा हिम शिखरों की शान है, एक तिरंगा झंडा मेरा हिम शिखरों की शान है, एक तिरंगा झंडा मेरा युद्धों में रणदान है, एक तिरंगा झंडा मेरा वागा बॉर्डर पर लहराता है, तो एक तिरंगा झंडा और सैनिक घर को आता है, एक तिरंगा झंडा मेरा संसद पर शर्मा रहा, एक तिरंगा झंडा मेरा हर रोज जलाया जा रहा, श्रीनगर के लाल चौक पर हर रोज झुकाया जा रहा, तो एक तिरंगा झंडा मेरा सीमाओं पर मुस्तैद है, तो एक तिरंगा झंडा मेरा सीमाओं पर मुस्तैद है, और एक तिरंगा झंडा मेरा कश्मीर में कैद है। अब जोश थामे दिल में, अब जोश थामे दिल में, जज्बा बाहों में ले निकलो यारो, अब जोश थामे दिल में, जज्बा बाहों में ले निकलो यारो, और एक तिरंगा झंडा मेरा अब चौराहों पे ले निकलो यारो, और एक तिरंगा झंडा मेरा अब चौराहों पे ले निकलो यारो। धन्यवाद।